अंगड़ाई लेने, जिस्म का रोंगटा खड़ा होने, जमाई आने, हिचकियां और आंखों में आंसू आने की बड़ी वजह क्या है? इंसानी जिस्म कुदरत का शाहकार है कि जिस तरह खुदा ने हर निजाम को अपना पाबंद रखा, कहीं बेकायदगी डाली तो कहीं मुस्तकिल और मुकम्मल ज़ाब्ता, जिसको समझने से इंसान आज भी कासिर है। जिस्म में जहाँ निज़ाम दौरान खून, तनफ़ुस, इन्हिज़ाम और दीगर निज़ाम अलग हैं, वहीं चंद ऐसे खुदा के बनाए हुए अफ़आल भी हैं जो वाकई समझना एक हकीकत है। क्या आपको पता है कि हमें अंगड़ाई क्यों आती है? हमारे जिस्म का रोंगटा क्यों खड़ा होता है? हमें हिचकी और जिमाई किस वजह से आती है? हमारी आंखों में से आंसू क्यों आते हैं? इन तमाम सवालात के जवाबात साइंस की तहकीकात से वाज़े होते हैं। नंबर 1, अंगड़ाई लेना। अक्सर लोगों को अंगड़ाई लेने का शौक ज्यादा होता है और कुछ लोग सुबह उठते ही अंगड़ाई लेते हैं। ये अंगड़ाई हम इसलिए लेते हैं क्योंकि ज्यादा देर तक एक ही हालत में लेटे या बैठे रहने से मसल्स और खून साकित हो जाता है और अंगड़ाई इस खून को बहाल करने के लिए ली जाती है ताकि मसल्स दोबारा काम कर सके। नंबर 2, जिस्म का रोंगटा खड़ा होना। जिस्म का रोंगटा एक तो खौफ की वजह से खड़ा होता है और दूसरा ये सर्दी के मौसम में या सर्दी लगते वक्त इसलिए खड़ा होता है ताकि जिस्म से गर्माइश ना निकले और आप सर्दी से बच सके। नंबर 3, जमाई आना। जमाई आती इस वजह से है कि जब हम ज़हनी तौर पर सुस्ती या थकावट का शिकार हों, हमें नींद आ रही हो तो भी जमाई आती है। जमाई लेने से दिमाग तक खून और ऑक्सीजन पहुंचता है। नंबर 4, हिचकी आना। हिचकी हमें इस वजह से आती है, एक तो हमारा डायाफ्राम तेजी से सिकुड़ रहा होता है और दूसरा हम तेजी से खाना खा लेते हैं, तो हिचकी हमें ऐसा करने से रोकने के लिए भी आती है ताकि खाना आसानी से हजम हो सके। नंबर 5, आंखों में आंसू आना। आंखों में आंसू या तो जज्बाती कैफियत की वजह से आते हैं और बैरूनी चीजें या मिट्टी के जर्रात से। आंखों को बचाने के लिए भी आंसू आते हैं ताकि आंखों की सफाई हो सके।